देखता हूँ मेरे ऑफिस में कौन कौन ईमानदार है। यहाँ पैसे रखकर जल्दी छुप जाता हूँ और उनका वीडियो बना लूंगा। अब वो शायद आते ही होंगे, जल्दी छुप जाता हूँ। मेरे ऑफिस का बॉस तो बहुत खड़ूस और बहुत मक्की चूस है। मुझे यहाँ बुलाकर पता नहीं कहाँ चला गया। अब कहाँ ढूंढूं बॉस को। हेलो बॉस, कहाँ चले गए आप? अरे बाप रे, इतने सारे पैसे। एक काम करती हूँ, कुछ पैसे ले लेती हूँ। कुछ ही दिनों में दीपावली आ रही है तो मेरे लिए नई ड्रेस तो लानी पड़ेगी ना। और यहाँ का बॉस तो खड़ूस इतना है कि बोनस भी नहीं देता है। चलो लेकर जल्दी से निकल जाती हूँ। रुक जा बेटे, मुझे देखकर इग्नोर मत कर। मुझे पता है तेरे पेपर आने वाले हैं। इस बार मैं तुझे पेपर में पास कर दूंगी, लेकिन तुझे मेरा एक काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक करना होगा और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 4 दोस्तों के पास वीडियो शेयर करना होगा और कमेंट में सरस्वती माँ लिख देना। पता नहीं मुझे क्यों बुलाया है। अब ऑफिस में आ गई हूँ तो बॉस तो दिख भी नहीं रही है। एक काम करती हूँ, बॉस पर आवाज लगाती हूँ। हेलो बॉस, क्या आपको मेरी आवाज आ रही है? ऐसा लगता है बॉस तो घर पर चले गए हैं। ओह माय गॉड, ये पैसे किसके हैं? शायद बॉस यहाँ भूल गए होंगे। मुझे तो ऐसा ही लगता है कि बॉस जल्दी जल्दी में यहाँ पैसे भूल गए। चलो एक काम करती हूँ, इन पैसों को कपड़े से ढककर यहाँ से चली जाती हूँ। अरे वाह शीला, तुमने तो बहुत बढ़िया काम किया। मुझे तो ऐसा लग रहा था कि तुम भी बहुत बेईमान निकलोगी, लेकिन वाकई में तुमने तो ईमानदारी दिखाई। लेकिन शीला एक बात बोल, तुमने जो ईमानदारी दिखाई है ना, इसके लिए तुम्हारी इस वीडियो को कोई भी लाइक करके तुम्हारा चैनल कोई भी सब्सक्राइब नहीं करेगा।